हेलो, ये सुन। मैंने बहुत स्टार्ट। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून एवरीवन। गुड गुड आफ्टरनून आफ्टरनून चिकन। मैम। गुड आफ्टरनून मैम। गुड गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून मैम। टाइम 2 मिनट्स टू स्टार्ट। गुड आफ्टरनून मैम। स्टार्टेड ऑन 20 ओनली। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून चिल्ड्रन। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून टीचर। गुड आफ्टरनून टीचर्स। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून मैम। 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 गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून मैम। आई एम वेरी एक्साइटेड for the virtual tour right now. Now children, you have to keep in mind there will be a small test after this, okay? Now it's yes, not ma'am. Going to be added anywhere, but you have to pay attention. So this has to be kept in mind. So we begin. Ma'am, should we start? Yeah, Ganesh sir is there. His voice is lagging. Ma'am, he is no. I'm here. Yes, ma'am. I hope your bandwidth is low. Okay, we can start ma'am. Yes ma'am. We are 71 right now. 72 na? 72, yes ma'am. Okay, what's the time for the class to start? 12:25, right? 12:25, yes ma'am. Yeah, so it's time and we can start. Yes ma'am, thank you so much. So I'll start. Children, keep yourself muted, children, everyone. So, Pawar Public School is taking you for a ride on a virtual tour to a village called Jaradwadi. Okay? So, the program. So if you could admit. Yes, ma'am. So the program will be, we'll have a small introduction, a virtual visit to the village, then the interview of a student of a village, talk to the sarpanch, question answer session, and vote of thanks. Okay. A virtual trip to a village of Maharashtra, Jaradwadi. Now, I often pass by a village when I go home via train and feels how fresh will it smell when it will rain. The clear sky and the field still horizon, the lovely orchids and pure air worth mention. No pollution and beautiful sunrise. With simple life, it's a paradise. Good afternoon, everyone. A village is a small settlement usually found in the rural setting, generally smaller than a town. It is defined as an area having between 500 and 2,500 inhabitants, generally dependent on agriculture as a main source of livelihood. During this pandemic, when moving without mask is like a khatron ke khiladi task. We the PPS enjoy at excursion.com team will take you to a virtual trip to an Indian village called Jaradwadi, situated close to Baramati in Maharashtra. So we are entering into the village, children, where the main source of livelihood is agriculture, dairy, and poultry.
Ma'am, voice is not coming. There's nothing to just see. This is the farm. It's a groundnut farm. This is the colocasia farming, Arbi, what we call in Hindi. Yes. Orchids of chiku, chiku plant, which is sapota, lemon, mango, all the three orchids you could see. Can you all see everyone, children? Can you hear the voice? Yes, ma'am. Yes, ma'am. See the lemons on the floor. Imagine we are there and we are going to take all those, huh? We are going to hold it. This is the sugarcane farming. The sugarcane. Imagine yourself standing there. How you will feel? I'm very good. Yes. And here you have the cutting of the sugarcane taking place. I'll take you to the massive view also, how the sugarcane is being harvested. This is done manually in the village. But in certain villages, that is not maybe in India and all, we use different machineries for the harvesting, for the putting up the plant in the soil. This is the first step of plowing the soil using a subsoiler machine. Now when we say the subsoiler machine, it is going to plow the land, till the soils, so that it becomes more and more airy, right? Yes, ma'am, I've seen, I've also done it. Very nice. And removing. Me too. This is plowing using disc plow machine. This is all machines maybe not used in our village, but it is some modern machineries which are applied for the uses in the for the process of plowing. And then they straight the farm. Yes. Yes, ma'am. I have used that claw once. Ma'am, I have used that claw. This is disc harrow machine. You have a disc shape, it will just go into the soil and just put it upside down and all. Mix the soil well. Small mountain type, and in between we put the seed and from there. Now the land is ready. And this is the process of sowing of sugarcane. How the sugarcane is being put into the soil. You know that sugarcane, they have the internodes from where the adventitious root appear. So those help in the growth of the new sugarcane plant. And this is how the process of seeding taking place. We don't use the seed here, we use the entire stem or some parts of the stem. The adventitious roots will develop and the sugarcane will be formed. Pay attention and see.
this is the big sugarcane farm. And this is irrigation. You know that water is required for the plants to grow? This is the process of irrigation. We have another methods of irrigation also, like drip irrigation, right? So where we have small, small pipelines being put into the farms, or you have tube well. Or sprinkler. Sprinkler, yes. This is a machine. This is, since sugarcane was put as a stem, so you need to cut it in between. So this is to remove the extra things from the center and have lines of sugarcane growing in form of rows of sugarcane. Sugarcane is ready now, ready to harvest. This is the harvest machine going to cut the sugarcane and put it into the container. This is called the chopper harvester machine. Smaller pieces of sugarcane are called billets. The sugarcane is very important, as each and every part of the sugarcane can be used for some or the other industry. You know that it is used for making sugar, for jaggery, and even paper. Actually, when there is the smallest part at the shoot, no, they use that only to grow it. Grow the another plant. Very good. Yes, ma'am. The below part. Yes, it has lots of roots, no? Ma'am, in Marathi we say doka. Sugarcane are. Those are called ratoons. The second crop grows from that. Yes, ma'am. The next crop. Now all the sugarcane will be taken up to the desired location. It can be to the market, from where you drink the that sugarcane juice. Or it will be taken to the industry, the sugar industry, the jaggery industry. So now we are going to have some processes of jaggery making. The sugarcane which was cut is now sent to these jaggery making processes, which happen in the village farm only. Now again, this is not of the same village, but still the process is same. And this is also there, we have been to Abhay sir's farm once. There also we had seen this process of jaggery making. So you can have the view, children. The juice has been taken out the same way how it is taken out in the sugarcane juice, the small stalls we have. Then the juice is heated in big pans, boiled rather. The impurities will be there, which is removed by using the okra. Okra is bhindi. We use, bhindi is also used to remove those impurities. It is sticky, so it stick up with the unwanted things and it can be filtered out. See. Impurities are being filtered out here. The juice will get impurities float on that. Yes. It's easy to remove.
And then that is concentrated. Concentrated means boiled so that the density reduces. It becomes thick. Once it becomes thick, it starts getting the color of the jaggery. And now we have to cool that and get jaggery. Ma'am, it can be cooled. Also made of sugar cane. Yes, beta. That stick is also made of sugar cane. Sugar cane. Yes, and you can see on cooling. Now cooling can be done in any shape. Here it is done on a big flat surface, then it will be molded into a round balls, and then that jaggery will be molded into small round balls or the shape of a container, and then can be marketed. Okay, now we come to some, this is the village of Jaradwari where you have animal husbandry. Animal husbandry is a process of rearing cattle and animals for their milk, meat, or economical products from the animals. Okay, so these are the animals of the farm. You can see hen, cows. Yeah. Mama, I have a poultry. You have a poultry? Very good. See, this is also a way of how chickens are kept. Goats. This is a photogenic goat. Wanted itself to be clicked, right? Yes, ma'am. Lagging. Milking process, milk production. Ma'am, I joined little late. Can you tell me what? Ma'am, what is pasteurization? I'll just tell you. Preserving milk. Ma'am, are you? Ma'am, what is pasteurization?
Pasteurization is a process by which milk is preserved by first boiling the milk for 60 degree and then cooling it suddenly. So when you just heat the milk and then cool it down, all the microorganisms will die. So now the milk can be preserved. All those packeted milk, what you get, right? So that is called pasteurization. It's the process of. And the founder of pasteurization is Louis Pasteur. Yes. Can you check the chat? Not founder. Yes. No, child, you have to be on time. Now, there is something. I'm just asking you. Ranveer, the name of the village is Zaradwadi. And now we have something interesting. We'll talk to a child of the village. Okay? We are going to talk to someone of the village. Let's see. मुझे अपने बारे में बताओ। मेरा नाम सत्यजीत चंद्रशेखर साळुंके है। मैं 10th में पढ़ता हूँ श्री भैरना जी विश्वविद्यालय के स्कूल में, और मैं जराड़वाड़ी तालुका बारामती में रहता हूँ। आपका डेली रूटीन क्या है? अभी तो लॉकडाउन की वजह से स्कूल सब बंद है ना, इसलिए फार्म में मम्मी पापा की थोड़ी हेल्प कर देता हूँ काम में। लॉकडाउन की वजह से आपके एजुकेशन में क्या इफेक्ट हुआ है? परेशानी तो होती है, लेकिन इतनी भी नहीं, हम मैनेज कर सकते हैं। स्कूल से हमें थोड़ा बहुत होमवर्क आता है व्हाट्सएप पर, वो लोग कभी कभी यूट्यूब पर वीडियो भेज देते हैं, कभी कभी ऑनलाइन क्लासेस होती है, पर हम सब कुछ मैनेज कर लेते हैं और सेल्फ स्टडी जो खुद का अभ्यास है वो कर लेते हैं पूरा। आपके गांव के बारे में बताओ। मेरे गांव का नाम जराड़वाड़ी है। यहाँ पर मोस्टली लोग खेती करते हैं, और कुछ ऐसे यूथ से जो अच्छी पढ़ाई कर बाहर इंडस्ट्री में काम करने के लिए जाते हैं। आपके गांव? आई थिंक इट इज स्टॉप्ड। मेरे गांव का नाम जराड़वाड़ी। आपके गांव के बारे में बताओ। मेरे गांव का नाम जराड़वाड़ी है। यहाँ पर मोस्टली लोग खेती करते हैं, और कुछ ऐसे यूथ से जो अच्छी पढ़ाई कर बाहर इंडस्ट्री में काम करने के लिए जाते हैं। आपके खेती में क्या क्या है और आप उसमें क्या करते हो? अभी तो गन्ना है, नींबू है और मिर्च है, और कलेक्ट कर लाना अपने मेरे दो बहन है उसके साथ, फिर वो बाजार में भेज देते हैं। भैया, आपके हॉबीज क्या क्या है? मुझे स्विमिंग करना पसंद है, फिशिंग करना पसंद है, लिसनिंग टू म्यूजिक पसंद है, फिर बाद में कभी कभी घूमना भी पसंद है। अपने गांव के बारे में बताओ। This is how they play. Ma'am, it is challa sat. Yes, challa sat. Challa ludo. Ma'am, I had played this in the lockdown too much. I had also played. Yes, ma'am, I had played it too much. Challa sat, I know it. Ma'am, means old times Ludo. Ma'am, they are playing. They just do like we say, they are just pouring water and the other child hits to the person's hand. It is a tree. Ma'am, it is a game of four. Okay. It's like Ludo. If someone just have a glance on the beautiful village once. This is all pictures taken by our Ganesh sir, okay? Now
Now I'll request Ganesh sir to Good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Yeah, children. So first thing is, ma'am, please can you is a PPT? Yes, sir. First thing is, I'll introduce a little bit about information about this village. The name of this village is Zarardwadi. It is in Baramati Taluka and Pune district. PIN code is, as you can see on your screen, 413-12102. The total area of this particular village, 1,222 hectares. The population is 1,600, near about 1,700, you can say. The sex ratio as per 2017 is 882,000. And the total number of houses in this village is 335. This village comes under rain shadow region. I hope you know what is rain shadow. You know what is rain shadow? Sir, I can't hear your voice. Is it clear? It's audible, sir. It's audible, children. Just check your network connection, please. Yes, sir, but it's very audible. Yes, yeah. Yes, sir, please. Rain shadow is a region or area where the average rainfall is very less. It comes after mountains and all. So because of the rainfall, average rainfall at this village is near about 25 inch per year. Nearest town is Baramati, which is 18 kilometers, and Pune, which is 100 kilometers from this place. Now, I would like to couple of years ago, a couple left their highly paid jobs, and because they thought they could contribute more to society. The couple went on and had changed the whole landscape of this village. The woman I'm talking about is Mrs. Kalpana Salunke. For the past 4 years, ma'am has helped villagers to achieve their dream, and that is drought-free village. She has completed master's in commerce from Savitribai Phule Pune University. She is the first sarpanch of this village who is directly elected from the people. She is the president of Baramati Taluka Sarpanch Parishad, and under her guidance, third prize in water cup competition in Baramati Taluka. Welcome. I would also like to welcome Mr. Srikant Salunke, who is a social worker and who is working tirelessly for the betterment of village. His work during this pandemic, because of his time. I can't hear. Please mute yourself, children. Yeah, so because of his contribution, this village is COVID-free right now. I will welcome the HM, all the teachers and kids. I would like to request everyone to kindly cooperate with us, make this program successful. Over to you, ma'am. Mrs. Kalpana Salunke. So may I stop the PPT, maybe? No, ma'am, it's okay. Let it be. Kalpana, ma'am? Yes. Good afternoon, all respected teachers and my dear friends, students. My name is Kalpana Srikant Salunke. I am the sarpanch of Gram Panchayat Zarardwadi. My education is, I am completed M.Com B.Ed from Pune University. I am the first sarpanch of directly elected from the people.
Yes, and children, if you see the work done by, in her tenure, is this village comes, as I said, it comes under shadow, rain shadow region, and average rainfall was less than 23 inch, but because of her tireless work, it is drought free right now. And ma'am, you can see children, there are more than 2000 trees are planted by Gram Panchayat. There are number of peacocks, foxes, deers, rabbits, more than 20 types of birds are there in the village now. Tap water connections are given to each and every house. There is a pure drinking water everywhere. Road network, solar street lights, construction of wells for needy people. There are bus stops, very good quality bus stops. Hygienic toilets for Jilla Parishad school, which is worth rupees 2 million. And the work, which is near about more than 5 crore, is being done in the village. Ma'am, please, can you tell us about the vision that you have for your village? आपके गांव के बारे में बताओ, आपको इसके आगे जाके आपको क्या करना है गांव के बारे में? कल्पना मैम, मेरा आप है? मुझे यस सर, आगे मुझे मेरा अडल्ट एजुकेशन करना है, वुमेन एम्पावरमेंट करना है, एग्रो टूरिज्म बनाना है मेरे गांव को. ओके, यस यस, थैंक यू मैम. थैंक यू सो मच मैम. अभी कुछ बच्चे हैं जिनके पास कुछ क्वेश्चंस हैं आपसे, पूछेंगे वो. तो इफ यू अगर I'll call upon children. I'll put you all in mute. I will call you by name wise, all the students. You can write me in the chat if you want to speak and raise your hand so that I can ask you, so that you can ask the question. Okay, your question can be in any language you prefer. Okay, so raise your hand if you have the question to ask. Yes, Arpita. Arpita Mane. I'll unmute you. Yes, Arpita, can you speak? Yes, ma'am. I wanted to ask the question that yes, who motivated you to become the sarpanch of your village? Good afternoon, Arpita. Yes, ma'am. I wanted to ask that who motivated you to become the sarpanch of your village? मैं सोचती थी कि मेरा गांव आदर्श होना चाहिए. आदर्श गांव होने के लिए विकास गांव का होना बहुत जरूरी था. तो हमारे घर में सामाजिक कार्यों का वातावरण था और मेरा प्रति मेरे जो हस्बैंड थे तो उनको गांव के प्रति बहुत लगाव था. तो वो उनकी ये भावना थी कि जब हमें देश को बेहतर योगदान देना चाहिए हमारे गांव, मतलब देश को सुधारने के लिए हमें हमारे गांव से शुरुआत करनी चाहिए और गांव का विकास करने के लिए बेहतर योगदान हम दे सकते हैं. तो गांव को सुधारने के लिए हमें वरिष्ठ नागरिकों और महिला और सामाजिक कार्यकर्ता द्वारा उन्होंने हमें समर्थन किया कि हम गांव के सरपंच बने और गांव के विकास में हमारा एक कदम आगे बढ़ाए. थैंक यू सो मच मैम. थैंक यू सो मच. यस निष्का, कैन यू प्रोसीड विथ योर क्वेश्चन साइड? यस मैम. मेरा सवाल है कि सरपंच को कैसे चुना जाता है? सरपंच को चुनने के लिए मेरा तो डायरेक्टली मतलब कि लोगों के द्वारा में नियुक्त हुई थी, लोक नियुक्ति थी. तो मतलब सरपंच चुनाई प्रक्रिया लोगों के द्वारा नियुक्त किया जा सकता जाती है. सार्वजनिक रूप से सरपंच चुनाव लिया जाता है, मतलब कि सीधे लोगों के द्वारा वोटिंग कर उससे सरपंच चुनते हैं. लेकिन अभी वर्तमान में ग्राम पंचायत से निर्भी जो सदस्य होते हैं तो उन सदस्यों में से सरपंच और उपसरपंच चुना जाता है.
Yes, ma'am. Nishka, I hope your question is answered well, right? Yes, ma'am. Yes, Akshara. Akshara, any language, beta. Hindi will also do. Yes, ma'am. I would like to ask that, will you agree with me that the women in your village are empowered? And how can you say so? Yes. Mere gaon mein mahilaon ko aarthik roop se sashakt banaya gaya hai. तो मैंने अपने गांव में महिलाओं के लिए सशक्त बनाने के उद्देश्य से महिला स्वयं सहायता बचत गट स्थापन किया है। तो ग्राम पंचायत के माध्यम से हमने महिलाओं के लिए ब्यूटी पार्लर प्रशिक्षण भी दिया था और स्वयं सहायता बचत गटों के लिए विभिन्न व्यवसाय गाइड किए हैं। साथ साथ में स्वयं सहायता बचत गटों के लिए हमने विभिन्न चीजों का भी अनुदान किया है। मेरे गाँव की महिला ने महिला स्वयं सहायता समूह स्थापन किया है। उस माध्यम से मैंने डेयरी व्यवसाय है, खेती का व्यवसाय है, साथ ही छोटे छोटे लघु व्यवसाय है। इससे मेरे गांव की महिलाओं को आर्थिक लाभ भी होता है और अपने परिवार में महिला कुछ समर्थ मतलब भरण दे सकती है, परिवार का पोषण करने में मदद कर सकती है इससे। थैंक यू सो मच मैम। We'll take around, ma'am, is it fine? हम लोग 4-5 question और ले सकते हैं? Yes, yes, no problem. Yes, Malhar. प्रश्न There is a disturbance, Malhar. Can you write your question in the chat box so that I can ask? Till that time, Atharv. Can you ask the question? Ma'am, is my voice audible now? Yes. Properly. Yes, Malhar. तर माझा प्रश्न असा आहे की गावातले पाणी आहे ना, तुम्ही पाण्याचे जे एक कॉम्पिटिशन होती मला आठवते मध्ये, त्याच्यात तुमचा तिसरा क्रमांक आले, तर त्याच्यासाठी काय काय केलं तू पाण्याच्या बचतीसाठी? ठीक आहे सर, आमचे सर बोलते हैं याच्याबद्दल, सरांना थोडस याच्याबद्दल डिटेल मध्ये माहिती द्यायची, तर मी सरांना सांगते बोलायला। ओके, नमस्ते मॅम। नमस्ते स्टुडंट। हा सर्वात महत्वाचा प्रश्न विचारलाय, मी मराठीत विचारलाय, मराठीतच सांगू इच्छितो। सर्वांना समजते मराठी? ऑलमोस्ट। का हिंदीत सांगू? सर हो सर हो सर हो सर चालेल। ओके चालेल। आमचा जो भाग आहे, गाव जे आहे ते दुष्काळी परिस्थितीतलेला आहे। गावात अगदीच पाहिलं की सरांनी सांगितलं, सरांनी की 2 वर्षापूर्वी परिस्थिती वेगळी होती, पिण्याच्या पाण्याचा पण प्रश्न होता गावामध्ये। परंतु आम्ही काय केलं की पाणी फाउंडेशनची एक स्पर्धा होती, हे एक माध्यम होतं आम्हाला की गावामध्ये पाण्याची सोय करणं गरजेचं होतं, आणि हे एक माध्यम आम्हाला अवेलेबल झालं आणि त्याचा फायदा करून घ्यायचं असं आम्ही ठरवलं। यासाठी गावातील लोकांचा सहभाग महत्वाचा होता आणि तो सहभाग आम्हाला मिळाला, लोकांनी चांगल्या प्रकारे सहकार्य केलं। याच्या माध्यमातून जे पाणी अडवा पाणी जिरवा ही जी स्कीम शासनाने फार वर्षापासून सांगतात, तर ती कुठेतरी बाजूला पडली होती, परंतु ह्या स्पर्धेच्या माध्यमातून आमच्या इकडे ती स्कीम आम्ही अंमलात आणायचं ठरवलं। आम्ही इथं आवर्जून सांगेल की ज्यावेळेस आपण एक पाऊल पुढे टाकतो तर हजारो पाऊल हजारो हात पाठीशी येतात, त्या पद्धतीने आम्हाला हे झालं आणि गावामध्ये एक मोठी पाण्याची चळवळ उभी राहिली। आणि या चळवळीच्या माध्यमातून आम्ही गावात ओढाखोलीकरण असेल, बंधारे असतील, जे जमिनी आहेत त्याला बांधबंदिस्ते असेल, सीसीटी असतील, डीप सीसीटी असतील, अशा वेगवेगळ्या ज्या काही उपचार आहेत पाण्याचे, पाणी साठवण्याचे। Yes. सर तुम्ही म्यूट झाले सर। 6 महिन्यात, अगदी 6 महिनेही नाही, 2 महिन्याच्या कालावधी नंतरच अशी परिस्थिती झाली की पाऊस झाला आणि त्या पावसाचं पाणी जे आम्ही उपचार केलेले होते लोक श्रमदानातून, अगदी मी इथं सांगेल की श्रमदानासाठी एकेका दिवशी 2000 लोक त्यावेळेस उपस्थित होते,
आणि त्यांच्या माध्यमातून केलेल्या कामाचं अगदी 2 महिन्यातच पाऊस झाल्यानंतर ते सर्व उपचार पाण्याने भरले त्या पावसाच्या पाण्याने आणि 2 महिन्यानंतरची जी परिस्थिती बदलली ती आज तागायत मी सांगेल आवर्जून सांगेल की आम्हाला कुठेही पाणी पिण्यासाठी सोडा पण शेतीसाठी सुद्धा पाणी कमी पडलं नाही. जे आता मागाशी व्हिडिओ मध्ये आपण दाखवलं की शुगर केन वगैरे आमच्या गावामध्ये शुगर केन बघायलाच मिळत नव्हता. आता आजूबाजूच्या गावांच्या मानाने आमच्या गावामध्ये ऊसाचं शुगर केनचं क्षेत्र हे सर्वात जास्त आहे आणि याचा फायदा शेतकऱ्यांना आपण म्हणतो की आर्थिक फायदा झाला तरच शेतीमध्ये हे उत्साह येतो तर तो उत्साह आमच्या इथं निर्माण झाला. म्हणजे बक्षीस तर आम्हाला मिळालंच की 3 नंबरचं बक्षीस मिळालं पण यापेक्षा सर्वात मोठं बक्षीस जे होतं की गावामध्ये पाण्याचं जे कमतरता होती दुष्काळी भाग म्हणत होतो तो दुष्काळी परिस्थिती गेली आणि लोक सधन बनली ही हा चेंज 2 वर्षामधला आहे. 2 वर्षामधला म्हणण्यापेक्षा मी म्हणेल 3 महिन्यामध्ये जे काय काम केलं होतं आम्ही मार्च एप्रिल आणि मे मध्ये त्याच्यानंतरची ही परिस्थिती आज तक आहे ती परिस्थिती टिकून आहे. मी तुम्हाला काही व्हिडिओ दाखवेल की लहान मुलंही त्या कालावधीमध्ये आमच्या इथं श्रमदानासाठी होती ज्येष्ठ मंडळीही होती अगदी भजन करत त्या ठिकाणी श्रमदान झालेले. मी काही तुम्हाला व्हिडिओ शेअर करेल. अजून एक गोष्ट नमूद करू इच्छिते मी की 45 दिवस आम्ही जे काम केलं तर ते संध्याकाळी आम्ही 8 वाजता कामाला जायचो 11 वाजेपर्यंत 11-12 वाजेपर्यंत रात्रीचं काम करायचो. सगळे म्हणजे लहानांपासून मोठ्यांपर्यंत सगळे जण त्याच्यामध्ये इन्वॉल्व्ह होत होते. कोणीही कंटाळून जात नव्हतं आणि जे मशीन काम आमच्याकडे झालं तर त्या मशीन कामामध्ये पण प्रत्येकाने ज्याला जसं जमेल तसं त्यांनी सदन म्हणजे हाताने सदळ हाताने मदत केली. कोणी 1000 मध्ये दिले कोणी 100 मध्ये दिले असे पैसे दिले. आणि अजून एक गोष्ट आवर्जून सांगते की शाळेत शिकणाऱ्या मुलांनीही जे मुलं शाळेत शिकत होती त्यांनी जो पॉकेट मनी गोळा केला होता ना तो पॉकेट मनी सुद्धा आमच्या गावामध्ये मशीन कामासाठी म्हणजे डेव्हलप गावाच्या पाणी फाउंडेशनच्या कामामध्ये वापरला. ह्या गोष्टी मी इथं आवर्जून नमूद करू इच्छिते की पाणी फाउंडेशनमुळे आमचं गाव एकत्र यायला खूप चांगली चांगल्या प्रकारे मदत झाली. थँक्यू सो मच. पूरे डिटेल में आपने आंसर दे दिया. आई थिंक मलहार योर क्वेश्चन इज आंसर्ड बेटा. मैम आई हैव एन क्वेश्चन. आई'ल गिव यू द टर्न चिल्ड्रन जस्ट रेज योर हैंड एंड कीप बिकॉज़ देयर आर मेनी क्वेश्चंस कमिंग. आई'ल नॉट बी एबल टू टेक एज मेनी क्वेश्चंस बट स्टिल लेट अस प्रोसीड. यस विदिशा. यस मैम. मैम मेरा सवाल है कि हमें प्राचीन काल से कृषि प्रधान समाज कहा जाता है. अधिकतम जनसंख्या कृषि में है और उत्पन्न राजस्व बहुत बड़ा है. लेकिन आज हम बहुत से बच्चों को खेती को अपने पेशे के रूप में अपनाने के लिए प्रेरित नहीं देखते हैं. आप हमारे उन युवा छात्रों से क्या कहेंगे जो इस समय आपकी बात सुन रहे हैं. आता मी आता एवढं सांगू शकते की आता आपल्या ह्याच्यामध्ये कोरोनाची सिच्युएशन चालू आहे पूर्ण जगामध्ये. कोरोना सारख्या महामारीने सगळेच आपले व्यवसाय वगैरे बंद पडलेले आहेत. बऱ्याच जणांच्या नोकऱ्या गेलेल्या आहेत. तर आता फक्त एकच व्यवसाय असा चालू आहे की जो म्हणजे प्रत्येक सिच्युएशन मध्ये आपण चालू ठेवू शकतो तो म्हणजे शेती व्यवसाय आहे. तर आज शेतीला जर आधुनिकीकरणाची जर आपण जोड दिली तर शेती म्हणजे शेतीसारखे उत्पन्न कशातूनच निघू शकत नाही असं मला वाटतं. म्हणजे शेतीमधून जे आपण उत्पन्न मिळवू शकतो तर ते नोकरी धंद्यातूनही तुम्हाला मिळणार नाही. आणि शेतीला आपण कुठलाच म्हणजे पर्याय सुद्धा वापरू शकतो. तर त्यासाठी आपण चांगले आरोग्य लोकांना देऊ शकतो. लोकांना शेती हा जगवणारा व्यवसाय आहे. त्यानंतर न शेती करण्याने आपल्या आपण रानात जाऊन जेव्हा काम करतो शेतामध्ये त्यावेळेस आपल्या शारीरिक हालचाल होते म्हणजे आपला शारीरिकही व्यायाम होतो त्याच्यामधून. ह्या सगळ्या गोष्टी आपल्या होतात शेतीमध्ये. और एक बताना चाहूंगा जो भी बच्चे है वो सुने. पहले देखते थे कि हम शहर में जाए रहने के लिए वहां पे कुछ बड़ी बड़ी फैसिलिटीज है उसका बेनिफिट ले ले. अभी जो कोरोना की महामारी आई उसमें आप सब लोगों ने देखा सभी कहाँ चले गए गांव की तरफ. चलो गांव में जाएंगे सिक्योर रहेंगे
यही एक प्लेस उनको मिला कि वो सिक्योर है, जहाँ पे भीड़ ज्यादा नहीं है, जो भी एनवायरमेंट है वो क्लियर है, वो गांव में है। और गांव की अगर खेती करते हैं, आप अभी मैडम ने भी बताया कि जो भी है, हम जिम में जाते हैं, अभी शहर में आप रहते हो, जिम जाते हो, जिम में जाके तभी आपकी सेहत इतनी अच्छी है। लेकिन गांव में आके देखो, जो खेती करता है, वो जो फार्मर है, वो कहीं जिम में नहीं जाता, कहीं पे भी खर्चा नहीं करता अपने बॉडी डेवलप करने के लिए, सिर्फ फार्मिंग करता है, तभी भी उसकी सेहत सबसे अच्छी रहती है। और एक देखो कि सभी जो अभी बिजनेस बंद थे, नौकरियां गई कुछ लोगों की, बहुत बड़े प्रॉब्लम्स आए, लेकिन जो फार्मर है वो अभी स्टेबल है, उसने सभी लोगों को जो भी है, अभी जो देश चलाया वो फार्मिंग पे ही चलाया, जो भी पालन पोषण किया हमारा वो फार्मर्स ने ही किया। और एक देखो कि हम छोटी सी चीज है हमारे पास, वो किसी को नहीं देते, लेकिन आप फार्मर्स को देखो, उनके खेत में जाओ, वहां पे अगर शुगर केन है, कुछ उनके प्रोडक्ट्स है, ज्वार है, बाजरा है या गेहूं है, आप उनके घर पे जाओ, आपके अगर दोस्त है उनके घर पे जाओ, तो हम वापस लौटते हैं ना, उस टाइम पे वो क्या करते है, एक बिस्वी कुछ शुगर केन आप लेके जाओ, ऐसा ही लेके जाओ, उसका पैसा भी नहीं मांग, इतनी वो दानशूर भी रहते है। ये हमें जो गुण आने चाहिए, वो गुण अगर आप फार्मिंग करते हो तो आप अपने आप आ जाते हैं। और बच्चों को मैं एडवाइस दूंगा कि आपने देखा है कि फार्मिंग जो पुरानी चल रही थी उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थे, लेकिन अब जो एडवांस कुछ टेक्नोलॉजीज आए हैं, आप देखो घर में बैठ के भी फार्मिंग कर सकते हो, लेकिन उसके लिए क्या चाहिए, टेक्नोलॉजी। आप अगर आज कुछ सीख रहे हो उससे सीख लो, और उसका जो इस्तेमाल है अपने फार्मिंग में करो, 100% बेनिफिट भी आएगा, और आपके ऊपर कोई बॉस नहीं होगा, फार्मर अपने खुद का बॉस है, उसके ऊपर कुछ बॉसिंग वगैरह नहीं चलती। वो आज चाहता है कि खेत में जाके मैं फार्मिंग करूं, कर सकता है, कुछ ख्याल में आता है नहीं, आज मैं थोड़ा सा रेस्ट ही कर लूं, और रेस्ट कर सकता है। लेकिन आप नौकरी करते हो, कुछ बिजनेस करते हो, तो आप पे वो डिपेंड नहीं रहता, आपको जाना है नौकरी पे, सुबह 8 बजे जाना है तो 8 बजे वो यहाँ पे पहुंचना ही है। और बिजनेस में कुछ लोग डांट देते हैं, आपने प्रोडक्ट ऐसा दिया, आपने वैसा दिया, लेकिन देखो फार्मर को कोई डांट नहीं सकता, ये कुछ बेनिफिट्स फार्मिंग के है। Yes, children, be your boss, be a farmer and be your boss, right? Yes, ma'am. Yes. Arya, fatas de. Yes, I'll let your questions in, children. We don't have much time, another 5 to 10 minutes for the questions, okay? So, there are many people who have raised hand. I'm not just randomly selecting them. Yes, Arya. माझा प्रश्न असा आहे की या साथीच्या रोगात आपण शाळेचे कशा प्रकारे व्यवस्थापन करीत आहात? हाउ यू मॅनेज मीटिंग झाली. हॅलो, आवाज येतोय? येस येस मॅम. तर आता कोरोनाच्या ह्याच्यामध्ये आम्ही शाळा तर पूर्ण जिल्हा परिषदेच्या बंदच होत्या, मग त्याच्यामध्ये आम्ही मुलांना ऑनलाईन शिक्षण देण्याचा प्रयत्न केला। ते ऑनलाईन मध्ये मुलांना झूम ऍप असेल किंवा तुमचं बाकीचे जे क्लासरूम वगैरे जे सॉफ्टवेअर आहेत, गुगल मीट असेल, तर त्याच्याद्वारे मुलांना शिक्षण देण्याचा प्रयत्न केला। ऑर्डर व्हिडिओ शिक्षकांना हे करून गावाकडे एवढी जोरात नव्हती शिक्षक असते। हॅलो, येस हा सर, तुमचा आवाज येतोय? येस सर। ओके, गावाकडे टेक्नॉलॉजी एवढ्या चांगल्या नाहीत, लोकांकडे अँड्रॉइड मोबाईल नव्हते, शिक्षकांना इतका अवेअरनेस, जिल्हा परिषद शाळेचे शिक्षक उनको ज्यादा अवेअरनेस नाही था, तो हमने क्या कर दिया कि उन जो शिक्षक थे और जो पालक थे उनको थोड़ा सा गाइडेंस दिया कि क्लासरूम कैसे चलता है, जूम ऐप कैसा चलता है, मीट ऐप कैसा चलता है, जो यूट्यूब है यूट्यूब पे वीडियोस कैसे रहते हैं,
उसका हमने कुछ ट्रेनिंग दे दिया टीचर्स को और गार्डियंस थे उनको, और उनके माध्यम से हमने कुछ ई लर्निंग के कुछ क्लासेस चालू कर दिए, कुछ मटेरियल दे दिए, और बाद में गूगल मीट उसके माध्यम से उन बच्चों के साथ कोऑर्डिनेशन किया, था वो लोग हमसे उन्होंने ई लर्निंग का वो उपयोग कर दिया, लेकिन जिनके पास एंड्रॉइड मोबाइल नहीं थे उनसे हम कुछ कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे थे, उनको कुछ लर्निंग नहीं दे पा रहे थे, तो उसपे क्या किया हमने सोल्यूशन निकाला कि एक उनके घर पे जाके जो भी पास में रहते हैं उनके पास जाके दो दो लड़कों को या चार लड़कों को पास बुलाया और उनके घर में ही कुछ शिक्षण दे दिया टीचर्स ने हमारे, वो भी कोरोना के जो भी रूल्स थे उन रूल्स को फॉलो करके, और कुछ हमारे ग्राम पंचायत के मेंबर्स थे, कुछ सोशल वर्कर्स थे, उनको भी हमने कुछ मोटिवेट किया कि आप भी क्या करो कि आपका जो मोबाइल है एक घंटा या दो घंटा आपके पास वाले बच्चों को दे दे ताकि वो उसको इस्तेमाल करके कुछ एजुकेशन है वो उसको हासिल कर सके। ऐसे कुछ अलग अलग पॉलिसीज हमने रखी, उसका बेनिफिट भी आया कि जो एक साल तो सभी लड़कों का गया, लेकिन हमारे यहाँ पे जो बच्चे थे वो कुछ थोड़े से रह सकते हैं कि वो आगे 100% आ गए। थैंक यू सो मच। यस आदित्य पवार। Yes, ma'am. After that, two more questions, children, because we are running short of time. It's already 1:15, and only two more questions, Aditya, and then maybe Chaitanya. Okay. Yes, Aditya. Ma'am, my name is Aditya. I have a question. What are the health and hygiene conditions in your village? Can you please tell? अभी जो कोरोना की महामारी है वो उसके जो अभी रूल्स बताए जा रहे हैं या कुछ करना चाहिए क्या क्या करना चाहिए उसके हिसाब से जो हाइजीनिक एनवायरनमेंट है और हेल्थ वो बहुत इम्पोर्टेंट है। हमने हेल्थ के लिए क्या किया है कि जो अलग अलग हमने क्या किया कि शिविर आयोजित किए कि वो उसमें बीपी चेक कर दिए लोगों के, शुगर चेक कर दिए, एंटीजन कैंप रखा, और जो भी इम्पोर्टेंट जो भी चेकिंग थे वो चेकिंग हमने हमारे जो नागरिक थे उनका कर दिया। हर घर में अगर हमारे गांव में जाते हो तो हर घर में टॉयलेट है, कोई भी पर्सन बाहर जाके टॉयलेट नहीं करता, उसे हाइजीनिक कंडीशन आ गई। और जो भी उसका जो भी रॉ वाटर था जो उसको हम सांड पानी बोलते है उसको क्या किया हमने कि जो शोष खड्डे है जो खड्डा रहता है उसमें वो पानी डाल दिया जमीन में, तो उसका बेनिफिट क्या हुआ, एक तो पानी ऊपर नहीं रहा, वो जो भी खराब पानी था वो ग्राउंड पे नहीं आया, और उससे जो भी मच्छर होते हैं वो प्रॉब्लम दूर हो गई, और दूसरा बेनिफिट ये हो गया कि ग्राउंड की जो वाटर लेवल थी वो भी बढ़ गई, और हमारे गाँव वाले लोगों को जो फिल्टर का पानी है वो देते हैं। गांव में कहीं भी आप देखते हो तो खुला पानी या ऐसा खराब पानी ऊपर नहीं दिखेगा आपको। और हेल्थ के लिए हम आगे ऐसा करने वाले हैं कि जो भी पॉलिसी रहती है हेल्थ पॉलिसी वो भी गाँव वालों के लिए लेने वाले हैं, उसको फंड जैसे अवेलेबल हो जाता है तो हम उसपे भी अभी डिस्कशन उस पर चल रहा है हमारा। सर वैक्सीनेशन कैंप लगाते हैं क्या? एक्चुअली वो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट बात ये कि मैं बताना भूल गया, अभी तो 45 प्लस का वैक्सीनेशन चल रहा था तो हमारे गांव के 80% से ज्यादा लोग अप टू 90% लोगों का फर्स्ट डोज कंप्लीट हुआ है और सेकंड डोज 70% लोगों का कंप्लीट हुआ है, और जैसे 80 प्लस का जैसे वैक्सीनेशन स्टार्ट हो जाता है हमारे गांव में भी वो कैंप चालू हो जाएंगे। हम घर घर जाके लोगों को बाहर निकल रहे हैं कि आप वैक्सीनेशन ले लो, और आपको मैं बताता हूँ कि अभी देखा कि जो रूरल एरिया है उसमें कोरोना की जो संख्या है वो बढ़ रही है, लेकिन मैं गौरवपुरों के यहाँ पे आपको बताऊंगा कि हमारे यहाँ पे ज्यादा कोरोना वाले पेशेंट नहीं निकले, आसपास के गाँव वाले है
में ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आई कि कुछ हम टेंशन लेके घर में बैठे यार मेरे गांव में क्या हो रहा है, ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आई। मेरे गांव वाले बहुत ज्यादा जो युवा वर्ग के लोग हैं वो कंपनी में जाते हैं, हमने जो है लोगों को जो भी पहुंचाना चाहिए था कि जैसे प्रचार करना चाहिए ताकि लोगों के बीच में से कोरोना का डर बाहर निकलना चाहिए, जो प्रिकॉशंस लेने चाहिए बेटर देन क्योर, इसलिए हमने प्रिकॉशन ज्यादा लेने को लोगों को प्रेरित कर दिया, जिसका रिजल्ट यह आया कि गांव में आज एक भी पेशेंट एक्टिव नहीं है और गांव की लोक संख्या अप टू 2000 है, लेकिन अब तक एक डेढ़ साल में सिर्फ 20 पेशेंट्स कोरोना के पॉजिटिव निकले, उसमें से एक ही पेशेंट की डेथ हुई, वो भी रॉन्ग उस पे ट्रीटमेंट थोड़ी सी हो गई थी उसके कारण, लेकिन हेल्थ है, हम लोगों को मोटिवेट करते हैं आप घबराओ मत, सब कुछ ठीक तरह से हो जाता है, हम आपके साथ हैं, जो भी हेल्थ के लिए जो भी करना है वो गांव की तरफ से लोगों की तरफ से हो रहा है। Yeah, children, I hope most of the questions are answered in whatever sir has said and ma'am has said right now. But I'll take the last question because everybody has a question and the time is a constant, right? Chaitanya, last question, Chaitanya. Yes, ma'am. तुमच्या मते एखाद्या गावात पंचायत समितीची भूमिका काय आहे? ग्राम पंचायतचा रोलच असा आहे जे आपण आज बघतो की देश पातळी केंद्र सरकार राज्य सरकार हे वेगवेगळ्या योजना तिथून देत असत, परंतु लोकांपर्यंत पोहोचवण्याचं काम हे स्थानिक स्वराज्य संस्थेचं आहे आणि स्थानिक स्वराज्य संस्था म्हणजे आपल्या गावात येते ग्रामपंचायत। ग्रामपंचायतचं काम आहे की वेगवेगळ्या विभागाच्या वेगवेगळ्या योजना असतात, प्रत्येक विभागाची योजना आहे आणि त्या प्रत्येक विभागाचा एक एक माणूस गावामध्ये दिलेला आहे, परंतु जोपर्यंत त्या ग्रामपंचायतमध्ये एक चांगला सरपंच किंवा चांगले असत नाही, पंचायतने ठरवलं ग्रामपंचायतची जे काही कार्यकारिणी यांनी जर ठरवलं तर कोणतंही गाव आदर्श होणार नाही असं होणार नाही, प्रत्येक गाव हे आदर्श गाव असेल, कारण तुम्ही आता बघाल आरोग्य असेल, शिक्षण असेल, उपजीविका असेल, कुठले वेगवेगळ्या महिलांचं सबलीकरण असेल, अपंगांचं अपंगांना काही सुविधा द्यायच्या असतील, तर हे ग्रामपंचायत मधून प्रत्येक तुमच्या बॅकवर्ड क्लासचे काही प्रजाती असतील, त्यांचे काही लोक असतील, ह्या गोष्टी ग्रामपंचायतच करू शकतं। आणि आता आम्ही आमच्या गावामध्ये नक्कीच सांगेल की आमच्या गावामध्ये ह्या सर्व गोष्टी आम्ही फॉलो केल्या आणि जे काही गाव पाठीमागे असं होतं की गावामध्ये डेव्हलपमेंट नाहीये, गावातील लोकांचं राहणीमान उंचावलेलं नाही, आज माझ्या गावामध्ये जर बघायला गेलं ग्रामपंचायतीने त्यांचा रोल प्ले केला, गावामध्ये रस्ते दळणवळण जे काही सर्वात इम्पॉर्टंट आहे आपली डेव्हलपमेंट होण्याला, आज माझ्या गावामध्ये चांगले रस्ते, पिण्यासाठी चांगलं पाणी, लोकांच्या आरोग्यावरती आम्ही विचार करतो, लोकांना सुविधा देण्यासाठी म्हणजे अगदी तुम्ही म्हणाल लाईट, आमच्या इथं सोलरच्या लाईट बसवलेल्या आहेत, आपल्या इलेक्ट्रिकच्या तर आहेतच पण सोलरच्या स्ट्रीट लाईट बसवलेल्या आहेत, पण अशा पद्धतीने आमचं गाव चांगल्या प्रकारे डेव्हलप झाले। आम्ही शेतकऱ्यांवरती फोकस केला, त्याचा बेनिफिट असा आला की त्यांचं राहणीमान आहे, त्यांचं जे काही आपल्याला इन्कम होता इन्कम आम्ही इन्क्रीज केला, लोकांचे विचार बदलले की पाठीमागे विचार होते आपण ऍडव्हान्स टेक्नॉलॉजी नको वापरायला, पण आम्ही त्यांना प्रेरित केले ऍडव्हान्स टेक्नॉलॉजी वापरा, त्यालाही वेगवेगळा निधी अवेलेबल होतो, तुम्हाला पूर्णच पैसे तुमच्या खिशातून टाकावे लागत नाही, शासनही त्यामध्ये पैसे देतं असं ज्यावेळेस सांगितलं तर त्यातून लोकांनी ट्रॅक्टर खरेदी केले, ट्रॅक्टरचे अवजारं खरेदी केली, वेगवेगळ्या मशिनरीज खरेदी केल्या, त्यातून त्यांचं स्वतःच डेव्हलपमेंटही झालं आणि गावालाही त्याच्यापासून फास्ट प्रोसेसिंग चालू झालेलं आहे, लोकांचा लोकसहभाग जो होता लोकसहभाग वाढला। आमच्याकडे मगाशी सरांनी सांगितलं की ट्री प्लांटेशन केलं, वेगवेगळे काम केले, आमच्याकडे
2000 सांगतोय पण मी शासकीय योजना ग्रामपंचायतीच्या माध्यमातून वापरून जवळजवळ 30,000 ते 40,000 झाडांचं रोपण केलेलं आहे. आणि आज माझ्या ते फॉरेस्टचा एरिया असेल, सामाजिक वनीकरणचा एरिया असेल किंवा ग्रामपंचायतची जी काही प्रॉपर्टी होती त्या जमिनीमध्ये आम्ही ते ट्री प्लांटेशन करून ते जगवलंय. कसं तर त्याला शासनाचाच निधी त्यामध्ये जोडलाय, मग हे ग्रामपंचायत करू शकते. आज त्याच्यामुळे माझ्या गावामधलं पैशाचं प्रमाण जर पाहिलं तर इतर गावांच्या मानाने, शेजारच्या गावाच्या मानाने मी सांगितलं, इतर लांबच्या गावांचं नाही पण शेजारच्याच गावांच्या पेक्षा माझ्या गावातलं पावसाचं प्रमाण जास्त आहे. अगदी मी इथं आवर्जून सांगेल की गेल्या वर्षीचा रिझल्ट सांगेल की जे वयस्कर लोक आहेत अबाव 50 एजचे त्यांनी त्यांच्या आयुष्यात जेवढा पाऊस पाहिला नव्हता, जेवढं पाणी पाहिलं नव्हतं, ते गेल्या वर्षी पावसाच्या माध्यमातून तेवढं पाणी गावामध्ये त्यांनी पाहिलं. हे सर्व जे काही होत आहे, हे सर्व जे काही योजना मी सांगतोय ते ग्रामपंचायतच इम्प्लिमेंट करू शकते. आणि ग्रामपंचायतीने जर हे इम्प्लिमेंट केलं प्रत्येक योजना, अजूनही मी सांगितलं याच्या व्यतिरिक्त हजारो योजना आहेत तिच्या ग्रामपंचायत इम्प्लिमेंट करू शकते. थँक्यू सर, थँक्यू सो मच सर. नाउ आय रिक्वेस्ट रीमा मॅम टू से फ्यू वर्ड्स. थँक्यू वांचल मॅम, सरपंच मॅडम, कल्पना मॅडम अँड श्रीकांत सर. सबसे पहले तो आपका गांव बहुत सुंदर है जो हमने देखा, और उसके बाद आपने अभी अपने विचार जो रखे, बच्चों ने जो आपसे क्वेश्चंस पूछे उसके बारे में आपने जो बोला वो सुनकर और भी खुशी हुई कि आप लोग इतना प्रोग्रेसिव जो सोच है आपकी, और हर हर एक जगह पे आपने डेवलपमेंट करने की कोशिश की, चाहे वो वुमेन एम्पावरमेंट हो, चाहे वो वाटर प्रोविजंस हो, चाहे वो सोलर लाइट्स लगाने की बात हो, और पूरा गांव एक साथ आता है. ये तो बहुत अच्छी बात है कि इतनी जानते हैं या और तरक्की को ऐसा सोचते हैं. इवन आपने जो अभी कहा कोविड अवेयरनेस या जो वैक्सीनेशन आपने करवाई, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके पीछे बहुत कड़ी मेहनत है जो, और जो प्रोग्रेसिव सोच है वो हम देख सकते हैं आप दोनों में. तो ऐसे अगर पंचायत के हेड्स होंगे तो वो पंचायत, वो गांव डेवलप करेगा और एक मिसाल बन सकता है जो आपका गांव है. मैम ने एग्री टूरिज्म के बारे में भी बात करी कि वो ये लाना चाहती हैं, और जब ये चालू होगा तो हमारा स्कूल पहला स्कूल होगा कि आपके वहां पे एग्री टूरिज्म में आए. और बहुत बहुत धन्यवाद कि बहुत बहुत धन्यवाद इन्विटेशन देतो की तुम्ही नक्की आमचं गाव पाहायला या, कारण आमच्या गावाच्या कडेला जो फॉरेस्ट एरिया आहे, तर मी सांगते आज त्या फॉरेस्ट एरियामध्ये वेगवेगळ्या प्रकारचे हरण आहेत, ससे आहेत, कोल्हे आहेत आणि मोर असे 4-5 प्राणी आहेत आमच्या गावामध्ये. तर आज पाणी फाउंडेशनचं आम्ही जे काम केलं ते गावात एवढं मस्त पाणी वगैरे तयार झालं आमच्या गावात, तर ते सगळे प्राणी आणि पक्षी आज आमच्या गावात येत आहेत, तर त्याचा आम्हाला खूप आनंद होतोय. हा, हम लोग जरूर आएंगे और आपको बहुत बहुत धन्यवाद की आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे पाठशाला में आए. इसके लिए आपको हार्दिक अभिनंदन भी और बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू, थैंक यू सो मच मैम. नाउ आई रिक्वेस्ट सात्विक. Satvik, are you there? Yes, Satvik. To propose the vote of thanks. Yes, ma'am. Am I audible? Yes, Prita. Jagdag nagro se jahan unche khade dekhte kacche ghar dikhte kheton mein chalte har urai palo khaprelo mein rahiya rumjha ki naavon mein hai apna Hindustan kaha. वह बसा हमारे गांवों में, वह बसा हमारे गांवों में. शुभ मध्याह्न. मैं सात्विक जासूद अपने विद्यालय की ओर से आपका आभार प्रकट करता हूँ कि आपने हमें जरदवाड़ी गांव का भ्रमण करने का सुअवसर प्रदान किया. यहाँ हमें अद्भुत ग्रामीण संस्कृति के दर्शन प्राप्त हुए. क्षेत्र में प्रयुक्त की जाने वाली आधुनिकतम तकनीकों की जानकारी प्राप्त हुई. सरपंच महोदया,
श्रीमती कल्पना श्रीकांत सालुंके जी ने अपना अमूल्य समय देकर महिलाओं के उत्थान के लिए जाने वाले अथक प्रयासों से भी हमें अवगत करवाया। मैं सभी छात्रों की ओर से विद्यालय के प्रधानाचार्य महोदय श्रीमान देवेंद्र कुमार जी व मुख्याध्यापिका महोदया श्रीमती रीमा भट्टाचार्य जी व श्रीमान गणेश सालुंके जी का भी आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने इस ज्ञानवर्धक शैक्षणिक भ्रमण का आयोजन किया। अंत में अपने विद्यालय enjoy@education.com धन्यवाद करना चाहूंगा जिन्होंने यह वर्चुअल टूर हमारे लिए आयोजित किया। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सात्विक। थैंक यू एवरी वन टू बी द पार्ट ऑफ दिस वर्चुअल टूर। नाउ अ लिटिल शॉक एंड द सरप्राइज, यू हैव अ गूगल टेस्ट for the what you have seen today. Let me see how many of you actually attended. Okay. Ma'am, I did the exam also. Very good. Also, I got 10 out of 10. Very good, Ruth. Yes, ma'am. I got 10 out of 10. May I mute you all, everyone? My God. Now, there is a Padlet. There is a Padlet. Please put your feedback over there. Till you all fill in the form and the feedback, there is something to be seen that is a video. Just of 30 seconds, okay? To have an overview drone look of the same village, Jaratwadi. Please fill in the feedback and the Google form. You have Ganesha farm also somewhere near the water body. Is it, sir? Yes, ma'am. See how beautiful the village is. And we have just been there without getting out of our house. Is recorded in the month of May. Whatever you can see right now, that water bodies and all, it is in the month of May. So, did you like it, children? Yes. No, ma'am. We loved it. Thank you so much, Kalpana, ma'am. Shikanta, we liked it very much. Reema, ma'am. Ma'am, I also got 10 out of 10. Very good. All teachers. Thank you, student Annie, madam. And all the students. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, ma'am. Bye, ma'am. Yes. Ma'am, I'll just end the meeting. Excuse and you're me, ma'am. The form and the feedback. Excuse me, ma'am. Yes, yeah, ma'am. Thank you, Kalpana, ma'am. I was not able to give the feedback. Just click on the link. You'll be able to open it. I saw a big picture. And there is a plus sign in the corner, down corner plus sign. Click on the plus sign and then you can write the feedback. There's a big picture of the village only. Just click on the plus sign and your page will open to the right. Anjal ma'am will share it in their class groups, yeah? Yes, ma'am, sure. The feedback, yeah? We can do that. Sure, ma'am. Thank you so much, children. Yes, ma'am. Yes, sir, please. Ma'am, can we end up? Yes, ma'am, we can end the meeting if it is done. Yes, it's time. It's only 2-3 minutes are left. Okay. Let children can answer the Google form at least. Thank you so much, Ahmed, for your... Thank you, madam. Thank you so much, ma'am. आपने time निकाला और आप आए, बहुत बड़ी बात.
Thank you so much. Yes, ma'am. Bye, ma'am. Thank you, ma'am. And thank you, ma'am. Bye, ma'am. Have a nice day, ma'am. Bye, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, Kulpana, ma'am. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Have a nice day. Bye, ma'am. Yo! Who was saying that? Can you please say? Well, excuse me, ma'am. Yes, Shrishti. The plus sign is also not there. Right, the bottom. But you can put it in. I'll put it in the classroom, okay? Okay, so that you can try it out. I'm actually how to send that. You don't have to send. You just have to plus, write and leave. It will come to me directly. Ma'am, we had done in our chemistry class. Yes. It's called a Padlet. The teachers are also requested, if possible, the feedback. I'll send the link to the class teachers for the Google form and the Padlet. Kindly share it in your classroom. All the class teachers are 7th standard. If you're there. Thank you so much, children. So I'll end up here. I hope you enjoyed. Now go and enjoy your lunch. Bye. Take care. Mom, you will send this in the class. Yes, I'll send. Which class you're in? Mom, I'm 7A. Yes, but I'll send it to your class teacher. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much. Take care.